तो हेलो गाइस, आज मैं फिर से लेके आ गया हूँ एसएस का सौरव गांगुली मास्टर 5000 का बैट। इसके अंदर ग्रेन्स है 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ग्रेन्स है इस बैट के अंदर। ब्यूटीफुल फेस है इसकी। एसएस टोनी से मैन्युफैक्चर करता है सौरव गांगुली मास्टर 5000। अब चलो इसकी पिन चेक करते हैं। वाओ, ऑसम पिन। What this guys? Look at the bounce of the ball. Its price is 16,000. Is a master bat. Go for this.